ये दोनों की आखिरी मुलाकात है। ये कलाम उस लड़की के जज्बात बयान करती है जो मजबूरी में किसी और से शादी कर रही है और जिससे वो बेइंतहा मोहब्बत करती है, उससे वो आखिरी बार मिलने आई है ताकि वो उसे आखिरी बार देख सके, निहार सके, जी सके, छू सके उसे। रुको जरा, बात तो अपनी कह दी तुमने, अब मेरी भी सुनते जाओ। मैंने तो रख ली है अपने मन में, तुम मेरी भी कुछ बातें अपने मन में रखते जाओ। खुशकिस्मती मना रही हूं ये सोचकर कि तुम जैसे सच्चे इंसान से मैंने प्यार किया, मगर ये सोचकर हो रही हूं शर्म से पानी पानी कि तुम्हारा मासूम सा दिल मैंने तोड़ दिया। मगर मेरी भी है मजबूरी, कैसे मैं उस माँ को अकेला छोड़ आऊं, पिता के बाद जिसने इतनी मेहनत से पाला, मैं कैसे उसका अभिमान तोड़ आऊं। मैं जानती हूँ तुम समझते हो बहुत अच्छे से मेरे सब हालातों को, मगर अंदर ही अंदर टूट रहे हो, सिर्फ मेरी खुशी के लिए मान गए हो इन बातों को। और मेरी क्या कहते हो, तुम भी तो कितने लापरवाह हो, मेरी करते हो लाख फिकर तुम, मगर खुद के हाल से बेपरवाह हो। कसम है मेरी तुम्हें, अपना ध्यान अच्छे से रखते हुए तुम्हें सारा जीवन जीना होगा, सब कुछ भूलकर एक नई राह को चुनकर तुम्हें खुशियों का प्याला पीना होगा। और हाँ, एक बात तुम मेरी कान खोल कर सुनते जाना, कसम है तुम्हें हमारे प्यार की, कभी भी अपनी बाइक तेज मत चलाना, कर लेना तुम भी शादी और अपनी जिंदगी में खुशियों के सारे रंग भर लेना, जो सपने तुम खरीद ना सके मेरे संग, तुम उन सबको किसी और के साथ अपने नाम कर लेना। खाना खाने का पूरा रखना ध्यान, भूख नहीं है का बहाना मत बनाना, माँ तुम्हें भूखा देखकर परेशान हो जाती है, प्लीज उन्हें तुम इस तरह मत सताना। खत लिखूंगी तुम्हें, तुम उन खतों का जवाब देते रहना, मैं मरी नहीं हूं जिंदा ही हूं, इसलिए सुध-बुध मेरी भी लेते रहना। चलो अब मैं चलती हूं, सूरज भी अब छुपने वाला है, मेरे दिल से ज्यादा तो आज इस अंधेरी रात में उजाला है। जिंदगी रही सलामत तो फिर तुमको जरूर मिलूंगी, वरना अगले जन्म के लिए भगवान से तुमको इसी जन्म में मांग लूंगी। तुम पे बात बात पर गुस्सा हो जाती थी, हाँ सोचती हूँ तो खुद से नफरत सी होती है, गुस्सा ना किया करो मेरा बच्चा, तुम्हारी ये बात याद करके मेरी आंखें रोती हैं। हो सके तो मुझे माफ कर देना, तुम हमेशा खुश रहो, मेरे दिल की हर सदा कहेगी, बेशक मेरा जिस्म ले जाएगा मुझे अपने घर ले जाने वाला, मगर मेरी रूह हमेशा तुम्हारे साथ रहेगी। मैं जानती हूँ इसके लिए वो मुझसे अंदर ही अंदर गुस्सा जरूर होगा,
खुद दुनिया से लड़ने के लिए तैयार था मेरे लिए, मगर आज मेरी ही खातिर मजबूर होगा। मेरे मालिक, उस मासूम की हिफाजत तुम करना, उसे कुछ हो गया तो मैं भी मर जाऊंगी वरना। हम बहुत लड़े, बहुत कोशिश की आसमान को धरा की गोद तक खींच लाने की, मगर हम भावुक हैं, सिर्फ अपने लिए नहीं बल्कि अपनों के लिए भी। हमें उनकी खुशी ना खुशी से भी फर्क पड़ता है, जिन्हें जरा भी भनक नहीं इस बात की कि हम अंदर ही अंदर किस तरह टूट रहे हैं। और यही वजह रही कि अब हम हार की तरफ बढ़ रहे हैं। मगर तुम एक बात याद रखना, मोहब्बत कभी नहीं हारती, बशर्ते उसमें लड़ने की हिम्मत को हमेशा जिंदा रखा जाए। मोहब्बत तो आत्मा की तरह अमर है, जैसे मौत पर किसी का जोर नहीं वैसे ही मोहब्बत पर भी नहीं। इंसान मरते रहेंगे मगर मोहब्बत हमेशा जिंदा रहेगी, हमेशा तुम्हारा। अलविदा मेरी जान।